ओ बच्चों, ये ढेर सारी गाड़ियाँ। अभी हम यहाँ से ये माटी को उठाएंगे। माटी को उठाने के बाद इसको ले जाएंगे उधर उधर रखेंगे ले जाके। क्या है ना, ये देखो कितना बड़ा बड़ा बांध है। इसी को हिलाएंगे और इन लोगों से देखो, ये रहा हेलीकॉप्टर, ये रहा ट्रैक्टर, ये पैरट, ये ट्रक, और ये भी ट्रक, और ये रहा माउस, ये रहा रैबिट। देखो सभी लोग घाम में, इतना धूप में आ गया है सब माटी उठाने के लिए। वो जेसीबी भी लग गया है। ओ तुम रेडी हो? चलो चलो रेडी हो जाए। चलो तुम इधर, शेर टाइगर तुम इधर साइड में हटो। ओ ये इधर साइड में रहो, साइड में रहो। और ये टेलर तुम आ जाओ, तुम भी साइड में रहो, तुमसे तो होगा नहीं। हाँ ये हेलीकॉप्टर तुम देखना, इन लोगों को संभाल करना। और ट्रैक्टर तुम आओ, तुमको माटी लेकर चलना है। और ये ट्रक चले, इसको लेकर चलते हैं। और ये लोग इधर रहेगा, स्टाफ देखेगा बढ़िया से कि गिर ना जाए कहीं। इन लोगों को थोड़ा थोड़ा और उधर कर लेते हैं, साइड रहेंगे ये लोग थोड़ा सा। तुम भी हेलीकॉप्टर महाराज इधर ही रहो, तुम भी इधर ही रहो। तुम पैरट इधर आ जाओ, एलिफेंट इधर आ जाओ। तुम ये छोटू तुम भी आ जाओ, इधर चढ़ जाओ उसके ऊपर। ये रहा बंदा, इधर रहो तुम बाइक वाले। तुम लोगों को देखना है, बस गिनती करना है कई कई बार माटी कौन लेकर जा रहा है। चलो ये तीनों लाइन में लग जाओ जी, लाइन में लग जाओ तीनों। ये रहा ट्रेन देखो, ये ट्रेन भी इधर ही रहेगा, ठीक है। इसको क्या है ना, चलो अब चालू करते हैं, चालू करेंगे। ये देखो, इसका बगटा इधर कर लो, उसके बाद माटी उठाओ। माटी उठा रहा है देखो, चलो डालो इसमें। ओ डाल दिया, फिर और उठाओ, फिर उठाया, फिर उठा के इस पे डाल दिया। एरा फिर उठाओ, फिर चलो चलो उठाओ उठाओ, माटी उठाओ। चलो ये इसमें भर दिया, भर गया। एक को तुम जाने दो पहले, चलो तुम पीछे हट जाओ। चलो उसको जाने दो, चलो। वाह कितना बांध है, कितना बड़ा। ओ नो, ये देखो कितना तेज धूप हुआ है इसमें, ये माटी लेकर जा रहा है। चलो ओ ये 2 स्टेप पर जाकर फंस गया है। देखो रैबिट तुम चल के देखो इसको, चलो चलो। ओ यहाँ ये तुम देखना इसको। फिर आ जाओ, तुम भी आ जाओ इधर, तुम आ जाओ जेसीबी तुम आ जाओ। चलो चलो माटी उठाओ, चलो ट्रक वाले तुम आ जाओ इधर, तुम आ जाओ। ये लो माटी उठा लिया, उठा के डालो इसमें। फिर से उठा लो, फिर से उठा लिया माटी। यस, फिर उठाओ, फिर उठा लिया, फिर डालो। चलो चलो पीले वाले, चलो तुम्हारा भर गया है, चलो तुम चलो। ओ ये तो तुम इधर, ओ नो ये तो पलट गया, जल्दी उठाओ। ओ नो बहुत बड़ा बांध है, इसको थोड़ा और आने दो अंदर।
हाँ तुम चलो, और तुम इधर ही हो, चलो चलो चलो। ओ यहाँ पे आ गए हो, चलो चलो चापो। ये तो बहुत बड़ा बांध है। चलो चलो, ये बहुत बड़ा पहाड़ है। ये तुम उलट जा रहे हो, लोड ज्यादा है। चलो चलो। वाह, ये दोनों चले गए लेकर। तुम लोग देखो, प्लस देखो इन लोगों को। चलो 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 चलो, फिर से माटी भरो। ये ट्रैक्टर बच गया है, इसमें डालो माटी। चलो चलो चलो, ट्रैक्टर में माटी भरो। जल्दी चलो ट्रैक्टर साहब, तुम इधर आ जाओ, थोड़ा और इधर। हाँ ठीक है, माटी उठाओ जी। ओ नो, ये तो बहुत ज़्यादा उठा लिया है। चलो चलो रखो इसमें। ओ भर गया, भर गया, एक ही वक्त में भर गया ये। चलो चलो चलो। ओ नो, ये तो बहुत बड़ा बांध है। चलो चलो देख के। देखना पलट ना जाए। ओ ये तो अभी इधर ही है। तुम बताओ, चलो चलो चलो, तुम लोग चलो जल्दी जल्दी बताओ उन लोगों को कहाँ गिराना है। चलो ट्रेन, तुम चलो। चलो चलो चलो, तुम चलो जी। तुम लोग इधर ही हो। ओ किधर गिराना है? इधर ही गिराना है। ओ ठीक है, इधर ही गिराना है तो इधर ही गिराओ। पीछे कर लो, प्रेशर कर दो, उलाट दो इसको। ओ उलाट दिया। चलो तुम पीछे कर लो, उलाट दिए तुम भी। तुम भी इधर ही रहो। वो ट्रैक्टर तुम इधर ले गए, तुम भी इधर ही रुको। ये लोग किधर गया? ओ तुम इधर ही रह गए। चलो ओ ट्रेन भी आ गया इधर। ट्रेन को इधर ही रहने दो अभी। फटा, ओ तुम इधर ही रह गए। चलो जल्दी। यस, तुम रेबट इधर ही रह गए। चलो। ये रहा माउस। माउस, ओ हेलीकॉप्टर, तुम लोग इधर रहे। चलो हेलीकॉप्टर तुम चलो चलो। ये लोग इधर रहेगा। रुक जाओ। ओ नो, तुम इधर अपना बुकटा उठा लो और इसमें से एक को लाद लो, ये बाइक को लाद लो और चलो वहाँ पे। चलो चलते हैं, चलो। चलो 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 चलो, जल्दी जल्दी। ओ वाह, इधर तो सब लोग आ गया है। चलो चलो। ये देखो हेलीकॉप्टर इधर ही है, हेलीकॉप्टर भी इधर है। चलो चलो, खड्डा भरना है। चलो तुम इधर ही रुक जाओ हेलीकॉप्टर, तुम जिसे भी तुम आ जाओ। वो देखो ये बाइक गिर गया इसमें यार, एक्सीडेंट हो जाएगा। इधर साइड करो, साइड रहो तुम।
ओ ये सब आ गए हैं। चलो ये ट्रैक्टर, तुम अभी माटी नहीं गिराए हो क्या? चलो गिराओ, पलटो इसको। ओ गिरा दिया। चलो चलो चलो।